लाश बहुत सा शायद मेरे लाश पर जिगर को हाथों से थामे हुए यूं शाह चले हर एक लाश करते हुए निगाह चले बदौलते हुए हर एक कदम पर चले टटोलते हुए हर एक कदम पर हजरत के तन में जाई इधर तो खेमे से बाहर तड़प के माई उधर बहिष्ट से मखदूम जिनाए उधर बहिष्ट से मखदूम जिनाए वे हुसैन तो
بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسول ربنا بالحق الصلاة والسلام على رسول الثقلين جد الحسن والحسين بالقاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتقبين أما بعد فقد قال الله في كتابه المجيد وهو أصدق الصادقين قوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل احياء عند ربهم يرزقون صلوات الله اللهم صل على محمد حضرات محبان اہل بیت کے حلقے میں جس گرامی آیت کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے اس کے اندر خالق کائنات بنی نوع انسانی کو مخاطب کر کے کہہ رہا ہے کہ ہماری راہ میں جو قتل کر دیے گئے ہیں انہیں مردہ نہ سمجھو بلکہ وہ زندہ ہیں اور اپنے پروردگار کے ہاں سے رزق حاصل کرتے ہیں۔ عام طور سے ہم جس کو زندگی سمجھتے ہیں وہ جس میں انسانی سے روح کے ارتباط کا نام ہے اور موت اس رابطے کے ختم ہو جانے کو کہتے ہیں، لیکن اور چونکہ زندگی ایک پسندیدہ چیز ہے اور موت ناپسندیدہ چیز ہے، اس لیے خطروں سے قدم پیچھے ہٹائے جاتے ہیں جب جان جانے کا اندیشہ ہوتا ہے۔ لیکن عزیزان محترم، اسلام نے زندگی اور موت کے مفہوم کو بدلا۔ اس نے ہمیں بتایا کہ ضروری نہیں ہے کہ جسے تم زندگی سمجھ رہے ہو وہ زندگی ہو اور جسے تم موت سمجھ رہے ہو وہ موت ہو۔ سکتا ہے کہ جسے تم زندگی سمجھ رہے ہو وہ موت ہو اور جسے تم موت سمجھ رہے ہو حقیقت میں وہ زندگی ہو۔ قرآن مجید کے مطالعے سے ہمیں زندگی کے اندر بھی موت کے نقشے نظر آتے ہیں۔ چلتے پھرتے ہوئے انسان، ہنستے بولتے ہوئے انسان، کھاتے پیتے ہوئے انسان، سیر و تفریح کرتے ہوئے انسان، لیکن قرآن مجید انہیں زندہ تسلیم نہیں کرتا۔ ارشاد ہوتا ہے کہ صلوات پڑھے محمد ارشاد ہوتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا اللہ للہ والرسول اذا دعاکم لما یحییکم، اے صاحبان ایمان لبیک کہو اللہ اور اس کے رسول کی آواز پر کہ جب وہ تمہیں دعوت دے اس شے کے لیے کہ جو تمہیں زندہ کر دے گی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی تک مردہ تھے، جب اس پیغام کو سن لیں گے تو زندہ ہو جائیں گے۔ اس کے بعد آگے ارشاد ہوتا ہے کہ کاننہم خشبن مسندہ، یہ سوکھی ہوئی لکڑیاں ہیں جو ہوا میں لگا کر کھڑی کر دی گئی ہیں، ان کے اندر زندگی کا نام و نشان بھی نہیں ہے۔ یہاں تک کہ وہ زندگی کے جسے حیات نباتی کہتے ہیں کہ جو پیڑ اور پودوں میں ہوتی ہے وہ بھی نہیں ہے، اس لیے کہ وہ زندگی شاخ میں اس وقت تک رہتی ہے جب تک وہ جل سے متصل ہو، جب تک وہ اصل سے متصل ہو، لیکن جیسے ہی اسے جل سے الگ کر دیا جائے گا تو اس کے اندر زندگی کا نام و نشان بھی نہیں رہے گا۔ لیکن شہیدان راہ خدا کہ جن کے روح اور جسم میں تو ارتباط کیسا، ان کے سر اور گردن میں ارتباط نہیں رہتا، لیکن پروردگار عالم انہیں مردہ تسلیم نہیں کرتا۔ ارشاد ہوتا ہے کہ لا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ امواتا بل احیاء ولکن لا تشعرون، جو اللہ کی راہ میں قتل کر دیے گئے ہیں انہیں مردہ نہ کہو بلکہ وہ زندہ ہیں، تمہیں شعور نہیں ہے۔
अब इस आयत करीमा के अंदर जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं उनसे कोई सही नज़र रखने वाला ये धोखा खा सकता है कि कहा ये गया है कि उन्हें मुर्दा ना कहो, तो जैसे हैं तो वो मुर्दा, लेकिन मुर्दा कहना अदब के ख़िलाफ़ है, तमीज़ के ख़िलाफ़ है, रिस्पेक्ट के ख़िलाफ़ है। बाज़ अल्फाज ऐसे होते हैं कि जिनका इस्तेमाल माना के लिहाज से तो सही होता है, लेकिन उसका उनका इस्तेमाल मुहावरे के लिहाज से गलत होता है। जैसे कोई छोटा बड़े को ये कह दे कि सल्लमकल्ला, अल्लाह आपको सलामत रखे, तो क्या बड़ों को सलामती की ज़रूरत नहीं है? लेकिन अगर कोई छोटा बड़े को ये कहेगा कि सल्लमकल्ला, अल्लाह आपको सलामत रखे, तो वो फौरन कहेंगे कि बताओ हमें ये सल्लमकल्ला कह रहे हैं। इसका मतलब ये है कि माना के लिहाज से तो सही है, मगर उसकी शान बुजुर्गी के ख़िलाफ़ है कि उसे सल्लमकल्ला कहा जाए। इसी तरीके से ऐसा लगता है कि जैसे हैं तो वो मुर्दा, लेकिन मुर्दा कहना अदब के ख़िलाफ़ है, तमीज़ के ख़िलाफ़ है, रिस्पेक्ट के ख़िलाफ़ है। हालांकि इसी आयत के अंदर आखिर में एक लफ्ज़ है कि जो इस गलत फहमी को दूर करता है, बल अहयाउन वलाकिन ला तशऊरून, वो ज़िंदा हैं तुम्हें शऊर नहीं है। तो शऊर का ताल्लुक तहजीब लफ्ज़ी से नहीं होता बल्कि हकीकत से होता है। यानी एक बार परवरदिगार आलम ने ये कह दिया कि वो मुर्दा नहीं है, तो वो हकीकत में मुर्दा नहीं है। अब हमें देखना ये है कि ये ज़िंदगी क्या है और ये मौत क्या चीज़ है। ये ज़िंदगी और ये मौत ये कोई नई चीज़ नहीं है, तमाम अशियाए कायनात में ये ज़िंदगी और मौत कार फरमा होती है। हमें मालूम है कि इस कायनात में सबसे पहले जिमादात हैं। जिमादात का क्या मतलब है? यानी वो चीज़ें कि जिनके अंदर सिर्फ जुमूद है, कि जिनके अंदर सिर्फ जिस्म है, कि जिनके अंदर सिर्फ स्ट्रक्चर है, किसी तरह का मूवमेंट उनके अंदर नहीं पाया जाता, किसी तरह की हरकत उनके अंदर नहीं पाई जाती। ये मिंबर ये जिमादात है, ये ज़मीन ये जिमादात है, ये दरवाज़ा ये जिमादात है, ये पहाड़ ये जिमादात हैं, ये तमाम मिट्टी के ढेले ये जिमादात हैं, ये सब जिमादात हैं। इसके बाद है निबातात। निबातात का मतलब क्या है? यानी जिनमें नमू पाया जाता है, कि जो बढ़ने की सलाहियत रखते हैं, ये पेड़ पौधे ये निबातात हैं। इसके बाद हैं हैवानात। हैवानात तमाम जानवर। इसके बाद है इंसान। तो ज़मीन तो जिमादात में है, मगर ज़मीन की भी अल्लाह ने दो हालतें बताई हैं। एक हालत वो कि जब वो ज़िंदा है, और एक हालत वो कि जब वो मुर्दा है। एक जगह पर नहीं, बहुत सी जगह पर आपको आयात कुरानी इस तरह मिल जाएंगी कि युहिल अर्ज़ा बादा मौतिहा, अल्लाह ज़मीन को उसकी मौत के बाद ज़िंदा करता है। इसका मतलब ये है कि ज़मीन एक वक्त में आलम मौत में होती है और दूसरे वक्त में आलम हयात में होती है, कि जब अल्लाह उसे ज़िंदगी दे देता है तो वो ज़िंदा हो जाती है। इसके बाद आगे इरशाद होता है कि अल्लाह वो ज़ात है कि जो हवाओं को चलाता है, हवाएं बादलों को लाती हैं, बादलों को हम फिर ले जाते हैं एक ज़मीन मुर्दा की तरफ, तो वो बादल पानी बरसाते हैं, तो उनसे लहलाती हुई खेती नमूदार होती है। देखो ऐसे ही हम मुर्दों को ज़िंदा करते हैं। तो अज़ीज़ान मोहतरम, पता ये चला कि ज़मीन दो तरह की हुई, एक ज़मीन वो कि जो मुर्दा है, और एक ज़मीन वो कि जो ज़िंदा है। मुर्दा ज़मीन कौन सी? कि जो निबातात को पैदा ना कर सके, कि जिसके अंदर खेती बाड़ी ना हो सके, कि जिसके अंदर सब्ज़ा ना उठ सके, कि जिसके अंदर नशो नुमा ना हो सके। और ज़िंदा ज़मीन कौन सी? कि जिसके अंदर निबातात उगाएं, कि जिसके अंदर रुईदगी पैदा हो जाए, कि जिसके अंदर खेती बाड़ी हो जाए, कि जिसके अंदर नशो नुमा हो जाए। ये नशो नुमा क्या चीज़ है? अगर ये दाने और बीज अगर आपके हाथ में ही रहते तो ये इतने ही रहते जितने थे,
इनमें इजाफा नहीं हो सकता था। आप किसी संदूक में बंद कर देते, संदूक में ताले लगा देते, संदूक को कमरों में रख देते, कमरों में ताले लगा देते, लेकिन तमाम तर सामान आप इसकी हिफाजत के मुहैया कर देते। लेकिन अजीजान मोहतरम, ये उतने ही रहते जितने थे, इनमें इजाफा नहीं हो सकता था। लेकिन आपने क्या किया कि ज़मीन में थोड़ी सी मिट्टी खोदी और मिट्टी खोदने के बाद इन दानों को उसमें दबा दिया। अब दबाना था कि एक लाख कुछ दिन के बाद एक लहलहाती हुई खेती नमूदार हो गई। तो मैं ये महसूस करता हूँ कि जिसे दुनिया के हाथ दबाते हैं उसे अल्लाह उबारता है, जिसे दुनिया खाक में मिला देती है उसे अल्लाह परवान चढ़ाता है। शायर ने क्या अजीब गरीब चार मिसरे कहे कि मजबूर तेरे जिक्र से है जिक्र नहीं और, मजबूर तेरे जिक्र से है जिक्र नहीं और, लेकिन है असर इसका कहीं और कहीं और। जब नक्शे कदम इनके मिटाता है जमाना, हर नक्श को ले लेके उभरती है जमीन और, हर नक्श को ले लेके उभरती है जमीन और। एक सलावत बोलते हैं अजीजान, जरा आप गौर तो कीजिए कि ये नर्म जमीन और जमीन का सख्त जिगर, ये नर्म कोपल और जमीन का सख्त जिगर, इतनी मुलायम कोपल के जो एक कतरे शबनम का बार बर्दाश्त ना कर सके, कि जो एक हवा की जरा सी जुम्बिश को जहन ना सह सके, उसने इतनी सख्त जमीन में शिगाव दे दिया। तो शायद ये कोपल जबाने बेजबानी में कहेगी कि ये मेरी अपनी ताकत नहीं है जिससे मैंने जमीन में शिगाव दिया है, ये किसी और तरफ की ताकत है। तो मैं कहता हूँ कि कोपल में अल्लाह की ताकत कार फरमा हो जाए तो पत्थरों में शिकाव दे दे, और अगर किसी कामिल इंसान के हाथों में अल्लाह की ताकत आ जाए और वो लोहे के दरों में दर आए, तो फिर हैरत की कौन सी बात है। एक सलावत पढ़ते हैं अज़ीज़ाने मोहतरम। अब हो सकता है कि ये दाने और बीज कुछ दिन के बाद एक ऐसी वसी ज़राअत हो गई कि जो एक खानदान का पेट भर सके, एक इतनी बड़ी खेती बाड़ी हो गई कि जो एक पूरे ख़ानदान की परवरिश कर सके, एक इतना बड़ा दरख्त हो गया कि जिसके अंदर कि जिसके नीचे काफले पना ले सके। लेकिन अज़ीज़ाने मोहतरम, यहाँ पर महसूस करने वाली जो बात है, गौर करने वाली जो बात है, वो ये है कि इस वसी ज़रात के अंदर इतने सारे अज्जा आए कहाँ से। ये जो खेती हमने डाली है, ये जो खेती हमने दाने डाले थे, वो बहुत कम थे मिकदार में। कहाँ इतनी बड़ी ज़रात और कहाँ वो इतने से दाने, कहाँ इतनी सी गुठली एक और कहाँ इतना बड़ा दरख्त। तो इसके अंदर इतने सारे अज्जा आए कहाँ से। तो अज़ीज़ाने मोहतरम, गौर करने पर पता चलेगा कि ये अज्जा कहीं और से नहीं आए थे, बल्कि अल्लाह ने ज़मीन ही के अंदर कुछ ऐसे अज्जा बदियत किए थे कि जो ज़मीन बीज के ज़मीन में जाते ही उसे मिलना शुरू हो जाते हैं और वो ऊपर की तरफ नमू करना शुरू कर देता है, उसमें बढ़ोतरी होना शुरू हो जाती है। तो अज़ीज़ान मोहतरम, ये जो ज़मीन ने अज्जा पौधे को दिए हैं, ये अपने अंदर फना हुए कि नहीं हुए। ज़मीन ने पहले वो जिमादात में दाखिल थे, अब वो जिमादात नहीं रहे, अब वो निबातात हो गए हैं। पहले वो ज़मीन के अज्जा थे, अब पौधे में शामिल हो गए तो पौधे के अज्जा हो गए। तो ये अपने अंदर वजूद के अंदर फना हुए कि नहीं हुए, वजूद के अंदर खत्म हुए कि नहीं हुए। एक सलावत पढ़ते हैं अज़ीज़ान मोहतरम। तो ये अपने वजूद के अंदर खत्म हुए कि नहीं हुए। अब इसके बाद निबातात, निबातात को जानवरों ने खाया, अब उनसे खून बना। तो ये निबातात, ये जो खून बन रहा है, ये अज्जा अपने अंदर फना हुए कि नहीं हुए, ये अपने अंदर ख़त्म हुए कि नहीं हुए। बिल्कुल बेशक ये ख़त्म हुए। अब जिमा निबातात को, हैवानात को इंसान ने खाया,
तो ये अपने वजूद के अंदर फना हुए कि नहीं हुए। तो अज़ीज़ान मोहतरम, सुन्नत कायनात ये ही है कि पस्त जो है वो आला पर कुर्बान हो जाए, अदना आला पर कुर्बान हो जाए। जिमादात निबातात की खातिर कुर्बान हुए, निबातात हैवानात की खातिर कुर्बान हुए, हैवानात इंसान की खातिर कुर्बान हुए, हैवानात इंसान की खातिर कुर्बान हुए। अब अगर इंसान कुर्बानी पेश करे तो वो भी अपने से बुलंद के लिए, वो भी अपने से आला के लिए। तो अब इस प्रॉब्लम को, इस मुश्किल को इस आयत करीमा ने हल किया कि ला तहसबन्ना लजीना कुतिलू फी सबीलिल्लाह अमवाता, जो अल्लाह की राह में कत्ल कर दिए गए हैं उन्हें मुर्दा ना समझना, बल्कि वो जिंदा हैं और अपने परवरदिगार आलम के यहाँ से रिज्क हासिल करते हैं। तो अब एक मुकदमे का फैसला मैं आप लोगों से कराना चाहता हूँ कि हमारे यहाँ दो लकब बहुत मशहूर हैं और इज्जत की निगाह से देखे जाते हैं, गाजी और शहीद। गाजी का क्या मतलब है? यानी जवान सूरमा गाजी, और शहीद जो जंग में शहीद हो जाए। हमारे यहाँ शहीद की जो, शहीद का जो विकार समझा जाता है, उसकी जो अजमत समझी जाती है, उसका जो मर्तबा समझा जाता है, उसकी जो पोस्ट समझी जाती है, वो जो है गाजी की नहीं समझी जाती। वो इस वजह से कि शहीद जो है कत्ल हो गया है और गाजी जो है लड़ते लड़ते बाकी है। मगर आप खुद फैसला कीजिए कि गाजी की ज़्यादा अजमत है या शहीद की ज़्यादा अजमत है। और अज़ीज़ान मोहतरम, मैदान में जाकर शहीद होना मेयार नहीं है, बल्कि गाजी होना मेयार है। इसलिए कि हमारे हाथ में न शहीद होना है बल्कि गाजी होना है। मैदान में जाकर अब यूँ भी नहीं है कि जाकर अपने आप को दूसरे के हवाले कर दो और वो तुम्हें, ये हलाकत तो कही जाएगी, शहादत नहीं कही जाएगी। उस सुपुर्दगी हलाकत है, शहादत नहीं है। लिहाजा शहादत उसी वक्त होगी कि जब आप दुश्मन पे वार करते हुए कत्ल हों, उसको शहादत कहा जाएगा। तो मैं आपसे इस मुकदमे का फैसला कराना चाहता हूँ कि क्या गाजी की ज़्यादा अजमत है या शहीद की ज़्यादा अजमत है। अब आप देखिए जंगे ओहद में, जंगे ओहद में मैदान साफ होने के बाद जिन्हें भागना था वो भाग गए और जिन्हें कत्ल होना था वो कत्ल हो गए, जिन्हें शहीद होना था वो शहीद हो गए। अब मैदान के दोनों तरह से साफ होने के बाद फिर भी एक तलवार चमकती हुई नज़र आती थी, और जिसने मौलाए कायनात ने बिगड़ी हुई जंग को फिर दोबारा से बना दिया, और रसूल अल्लाह को कहना पड़ा या अली, जब सब चले गए तो तुम क्यों नहीं गए। तो मौलाए कायनात का तारीखी जुमला है कि अकफर तो बादल ईमान, क्या कुफ, क्या ईमान लाने के बाद काफिर हो जाता, क्या ईमान लाने के बाद फिर काफिर हो जाता। तो अज़ीज़ान मोहतरम, मैं आपसे फैसला कराना चाहता हूँ कि जो मैदान में मरे हुए पड़े हैं उनकी ज़्यादा अजमत है या जिसकी तलवार चल रही है उसकी ज़्यादा अजमत है। जो मरे हुए पड़े हैं, शहीद पड़े हैं, उनकी ज़्यादा अजमत है या जो तलवार, जो गाजी है उसकी ज़्यादा अजमत है। मगर उस फरिश्ते का किया जाए, क्या किया जाए कि जब वो कसीदा लेकर आया तो मरने वालों के बारे में नहीं लेकर आया, जिंदा के बारे में लेकर आया कि ला फता इल्ला अली, ला सैफ इल्ला जुल्फिकार, ला फता इल्ला अली, ला सैफ इल्ला जुल्फिकार। तो अज़ीज़ान मोहतरम, मैदान में जाकर गाजी होना मेयार है, शहीद होना मेयार नहीं है। बल्कि ना हमारे हाथ में ये है कि दूसरे को कत्ल ही कर दें, हो सकता है कि हम कत्ल हो जाए। तो अब आप
अब समझ में आते हैं रसूल के वो इरशादात के मम माता अला हुब्बे आले मोहम्मद माता शहीदा, मम माता अला हुब्बे आले मोहम्मद माता मगफूरा, मम माता अला हुब्बे आले मोहम्मद माता कामिलुल ईमान, के जो मोहब्बत अहले बैत में इस दुनिया से गया वो शहीद गया, जो मोहब्बत अहले बैत में इस दुनिया से गया वो बख्शा हुआ गया। इसलिए के उन्होंने शमशीरों दार बदलते रहे मगर वो गर्दनें कभी नहीं बदली जिन गर्दनों पर ये तलवारें चलती थी। एक सलवात पढ़ते हैं जाने मोहतरम, हज्जाज बिन यूसुफ बदलते रहे हैं मगर वो गर्दनें कभी नहीं बदली हैं कि जिन पर ये तलवारें चलती रही हैं। तो अज़ीज़ाने मोहतरम, ना हमारे इख्तियार में ये है कि हम गाजी हो जाएं और ना हमारे इख्तियार में ये है कि हम डटे रहें, मैदान में जमे रहें, गाजी रहें। हमारे इख्तियार में ये नहीं है कि शहीद हो जाएं। और अज़ीज़ाने मोहतरम, यही वजह है कि मौलाए कायनात जंगे जमल से वापस आ रहे हैं फतो कामरानी के बाद। तो मौला के सहाबियों में से एक सहाबी कहता है कि मौला, हमारा फला भाई भी होता तो वो भी हमारी इस फतो जफर को देखता। तो मौला ने कहा कि क्या वो हमें दोस्त रखता है? कहा हाँ मौला, वो दोस्त रखता है। तो मौला ने कहा कि वो हमारे साथ इस जंग में बराबर का शहीद था। और वो क्या, वो बच्चे भी हमारे साथ इस फतो जफर में शरीक थे कि जो अभी अपने बापों की सुलबों में हैं और अपनी माओं के शिकमों में हैं। अनकरीब वो ज़माना आएगा कि उनके ज़रिए से नुसरत इस्लाम होगी, उनके ज़रिए से नुसरत दीन होगी। और इसीलिए हमें ये सिखाया गया है कि जब वाकई करबला को याद करो तो ये कहो कि या लैतना कुन्ना माकुम फनफूजो फौजन अजीमा, काश के आप हम भी आपके साथ करबला में होते तो इस कामयाबी को हासिल करते, काश के हम भी आपके साथ करबला में होते तो इस फतह जफर को, इस कामयाबी को हासिल करते। हाँ अज़ीज़ान मोहतरम, करबला, करबला क्या है? करबला एक ऐसी जगह है कि जहाँ पर किसी मुसीबत के शुरू होने का पता तो चलता है मगर उस मुसीबत के तमाम होने का पता नहीं चलता। रावी ये तो बताता है कि ये मुसीबत अहले बैत पे इस वक्त से शुरू हुई, लेकिन रावी ये नहीं बताता कि ये मुसीबत अहले बैत से उठ कब गई। मैं आपसे सवाल करता हूँ कि करबला में कत्लो गारतगरी का सिलसिला कब से शुरू हुआ? तो शायद आप जवाब दें कि मौलाना, करबला में कत्लो गारतगरी का सिलसिला सुबह आशूर से शुरू हुआ और असर आशूर पर ख़त्म हो गया। अगर यही आपका जवाब है तो मुझे फिर बता दीजिए कि वो 65 बच्चे कहाँ चले गए कि जो जैनब के साथ मदीने से आए तो थे लेकिन वापस मदीने गए नहीं। हाँ अज़ीज़ान मोहतरम, कूफे से करबला और करबला से दमिश्क के दरमियान में हर बार जैनब अपने नाके से गिरती थी, एक और एक नन्ही सी लहर बनाकर खड़ी हो जाती थी। इसके बाद एक आवाज़ ख़याम हुसैनी से उभरी थी, अल अतश अल अतश। इसका मतलब ये है कि अहले बैत के बच्चे 7 मुहर्रम से प्यासे थे, लेकिन अज़ीज़ान मोहतरम, रावी सिर्फ इतना बयान करता है कि अहले बैत के बच्चे 7 मुहर्रम से प्यासे थे, लेकिन रावी ये नहीं बताता कि अहले बैत के बच्चों को पानी कब नसीब हो गया। मैं आगे चला, मैंने सोचा कि, और जब मैं ये पढ़ रहा था तो मुझे बाजार शाम का वो पुरदर्द मंजर याद आया कि जब सकीना जैनब के पीछे कहती चली जाती थी, पुपी अम्मा प्यास मारे डालती है, पुपी अम्मा प्यास मारे डालती है, पुपी अम्मा प्यास मारे डालती है। तो एक खातून को तरस आया, उसने कुछ खाना पानी लिया और आकर जैनब से कहा कि बीबी ये खाना पानी इस बच्ची को खिला दे, लेकिन इससे पहले मेरी 3 दुआएं करा दे। हाँ अज़ीज़ान
मोहतरम रावी सिर्फ इतना बयान करता है कि सकीना ने उस खातून के लिए तीन दुआएं की, लेकिन रावी ये नहीं बयान करता कि सकीना ने वो खाना खा भी लिया कि नहीं खाया। इसके बाद अजीजाने मोहतरम मैं आगे बढ़ा और मुझे जिंदा ने शाम का वो पुरहोल मंजर याद आया कि जब सकीना के लिए खाना पानी लाया गया तो वो खाना पानी इतना कम था कि जैनब ने आपने आगे से उठाकर सकीना के आगे कर दिया, कहा बेटी हमारे यहाँ पहले छोटे खाया करते हैं बाद में बड़े खाया करते हैं। सकीना ने खाना पानी उठाया, मख्तल का रुख किया, जैनब ने पूछा बेटी कहाँ जा रही, कहा फूफी आप ही ने तो कहा है हमारे यहाँ पहले छोटे खाया करते हैं बाद में बड़े खाया करते हैं। आज़ीज़ाने मोहतरम इसके बाद मुझे तारीख का वो रूफ़न सरमंजर याद आया कि जब शिमरे लईन अपने लश्कर को सैराब कर रहा था और सैराब करते और सकीना पीछे कहते चली जाती थी ऐ शिमर थोड़ा सा पानी दे दे, ऐ शिमर थोड़ा सा पानी दे दे, ऐ शिमर थोड़ा सा पानी दे दे। जब शिमर अपने तमाम लश्कर को सैराब कर चुका तो फिर उसके बाद सकीना से मुखातब हुआ, कहा कि सकीना पानी पियोगी, कहा शिमर थोड़ा सा पानी दे दे। ये कहना था कि शिमर ने तमाम पानी जमीन पर उंडेल दिया, बच्ची तराई में लेटने लगी। चचा